वालेकुम, मरी अपडेट्स पे खुश आमदीद। आज 20 जुलाई है और मैं इस वक्त मलका कोसार मरी में हूँ। और भाईजान, मरी का मौसम आज भी कमाल का मौसम है, इंतहाई हसीन मौसम है। इस मौसम की जितनी तारीफ की जाए इतने कम है। इस वक्त आप देखें कि दिन के 1 बज रहे हैं और ये मरी का आलम है कि जो हद निगाह वो इंतहाई महदूद है। और इस वक्त जो गाड़ियाँ यहाँ पे हैं उनकी फॉग लाइट्स ऑन है, इंडिकेटर्स ऑन है और हद निगाह कम होने की वजह से उनकी रफ्तार भी कम है। बहुत अच्छी बात है जी। लेकिन इस वक्त आप मंजर चेक करें कि इस वक्त लो लेवल क्लाउड्स हैं, ज़मीन तक आए हुए बादल एक इंतहाई हसीन नज़ारा पेश कर रहे हैं। और मुल्क के तूल अर्ज से गर्मी के सताए से आप बहुत बड़ी तादाद में इस वक्त मलका कोसार मरी का रुख किए हुए हैं। इस वक्त मार रोड और दीगर जितने भी तफरीह मकामात हैं वहाँ से आप बहुत बड़ी तादाद में मौजूद हैं, जो मरी के इस हसीन और दिल फरेब मौसम से खूब लुत्फ उठा रहे हैं। अगर आप लोगों का प्लान है तो मरी आए थ्रू एक्सप्रेस वे, और एक्सप्रेस वे का इस्तेमाल करते हुए आप मरी में भी गलियात में भी आ जा सकते हैं और मरी और गलियात के हसीन मौसम से खूब लुत्फ भी उठा सकते हैं। तो प्लान करें, अपने फैमिलीज, अपने बच्चों, अपने दोस्तों के साथ आए मरी और गलियात के हसीन मौसम दिल फरेब नज़ारों से आके खूब लुत्फ उठाएं। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज।